गोना टॉक अबाउट द रेमेडी कॉल्ड एज अल्काइफा इंडिका। अगर आपका बहुत ज़्यादा अफेक्शन रहता है कफ से, आपका कफ बहुत ड्राई है, हार्ड है, हॉकिंग है, और आपने ये देखा कि आपकी मोडालिटीज़ मॉर्निंग इवनिंग से मैच होती हैं, साथ साथ आपने देखा कि खांसी के साथ आपके थूक में कभी कभार या बलगम में खून भी आ जाता है, एंड देयर इज अ प्रोग्रेसिव बर्निंगनेस इन योर चेस्ट, इन योर ईसोफेगस, और बार बार एक जलन सा फील होता है, इवन कभी कभार पेट में भी ऐसा लगता है, एंड यू आर लूजिंग योर वेट कंटिन्यूसली, आपको इमेंस्ट्रुएशन हो ही जा रहा है जब से आपको कफ होना शुरू हुआ है। यू कैन टेक दिस रेमेडी, बट ऑलवेज मेक श्योर टू कंसल्ट योर फिजिशियन बिफोर टेकिंग एनी मेडिकेशन।